हाँ मैं बना दे रहा हूँ। हाँ बना लो बनाइए सर आप लेफ्ट और अच्छे से होगा। अप डाउन करना या लेफ्ट राइट करना, क्या करोगे आप देखो साफ हो रहा है। आप डाउन कर वो हाँ थोड़ा हल्का सा उस पर क्या करना है, अपन हल्की ताकत लगानी है, माइनर ही हल्की सी। अब आप देख लो, अब आप लोग हल्का हल्का, हाँ आप देखो हुआ, एक तरफ का हुआ है ना, चलो दूसरी तरफ का भी करो। नहीं नहीं हो जाएगा, उस पर हो जाएगा। कैया एक सी रखो भाई, हाँ ऐसे रखो, उस साइड करो, इस साइड हो गया है। हाँ देखो आप इस साइड, हाँ इस साइड और बाकी है, ये भी बाकी है। बिल्कुल अच्छे से करना है, फोकस करके, है ना, तब वो क्लीन होगा। थोड़ा सा और हाँ और करो इस तरफ, इसी पे, हाँ यहाँ पे रख लो थोड़ा सा। हाँ करते चलो करते चलो, और करो हल्का सा। दोनों आप देख लो अच्छे से, पहले दोनों साइड में अपन को बराबर ही क्लीनिंग करनी है, कम ज़्यादा नहीं होना चाहिए, है ना। देख लो आप, हल्का रह गया वो छोटा वाला गोला बेस है वो, है ना, उसको और करो, वहीं पे रखो उसको, डिश शोल्डर कहिए दोनों एक साथ रखो, हाँ ऊपर रखो ना हल्का सा उस पर, छोटे वाले गोल पे और रखो, और साइड करो, हाँ बस वैसे रखे रहो, 2 सेकेंड रखे रहो, हटाओ, देखो और करो उसको अच्छे साफ, उस पर टच नहीं हो रहा एक्चुअल में, है ना। थोड़ा उसका नोकीला वाला जो है बिट का, थोड़ा सा नोकीला वाला सर अपना जो है सिरा, उस पर वो करो, हाँ ऐसे, वेरी गुड। अब देखो ठीक है, अभी हल्का बचा हुआ है माइनर ही, लेकिन वैसे तो अपना यूज हो जाएगा, फिर भी करो उसको, हाँ ऐसे करो, उस पर रोजन अप्लाई कर लो, थोड़ा सा और रोजन अप्लाई कर लो, उसी पे ड्रॉप करा लो, उसी छोटे वाले एरिया जो है ना वो गोले में एरिया का वो करा लो, अपना ड्रॉप करो। हाँ अब देखो आप, ठीक है, हल्का सा बचा माइनर, देखो कितना सारा साफ हो गया, थोड़ा सा अब हल्का सा बचा हुआ है। हाँ करते चलो थोड़ा सा उस पर, हाँ हल्का और बचा हुआ है, हल्का सा और, घिसना नहीं है अपन को, और रखना पड़ेगा क्योंकि क्या अंदर फंसा हुआ है ना वो रांगा, ऊपर थोड़ा तब तक साफ हो जाता, उसको फंसा हुआ है, उस पर रखो 2 सेकंड के लिए, उसका कॉर्नर यूज करो एकदम, नोकीला वाला जो बिट का, हाँ नोकीला बिट का जो सिरा है वो यूज करो, हाँ ऐसे और अच्छे से करो उसको, ऐसे, हाँ चलेगा बस, ठीक है, ओके ओके, सही है। हाँ हाँ ये सप्लाई क्लियर करो, ये ग्राउंड वाली, हाँ बिट पे ध्यान दो कैसे अपन को कैया को चलाना है अच्छे से, हाँ थोड़ा सा उस पर अपन को हल्का ताकत भी लगानी, हल्की सी, ज़्यादा नहीं, मतलब इतनी की टी शोल्डर है ना उस पर चल सके। देखो एक पिन बची है आपकी सप्लाई, ग्राउंड बचा है, देख लो, इधर वाली, हाँ लास्ट वाला देखो, लास्ट वाला, हाँ यही वाला, और थोड़ा सा और हल्का सा ये उधर रखो। हाँ और करो हल्का सा, बस नहीं हुआ। करो भी हल्का, बस हो गया, ठीक है चलेगा, देख लो फिर भी देखो हल्का बचे लेकिन चलेगा, इतना माइनर ही है, ठीक है, क्लियर है। चलिए।